हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑसम टेक राइड। और ये चैनल आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मोटरसाइकिल के ऊपर यहाँ पे काफ़ी टेक्निकल बातें आपको मिलने वाली है। और नोटिफिकेशन बेल बटन को दबाना मत भूलिएगा। सो लेट्स रोल द व्हील्स। फ्रेंड्स, आज ये वीडियो एक अपडेटेड वीडियो है। करीब एक साल पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने डिस्कस किया था और दिखाया भी था क्या मेजर और हिडन एक प्रॉब्लम रहता है जो चेन और स्पॉकेट से अजीब अजीब आवाज़ आते रहता है, स्पेसिफिकली किट किट कैट कैट ऐसे आवाज़। तो इसका रीज़न बहुत सारा है फ्रेंड्स। कुछ रीजंस मैंने डिस्कस किया है मेरे और एक रिसेंट वीडियो में, जहाँ पे मैंने टोटल 7 रीजंस मैंने बताए हैं, जिसमें से वो हिडन प्रॉब्लम भी शामिल है। तो जो 7वां प्रॉब्लम है, जो हिडन प्रॉब्लम है, जो काफ़ी कम लोगों को इस बारे में पता है और जो वीडियो अपलोड करने के बाद सबसे ज़्यादा व्यू मुझे मिले हैं, मोर देन 50K उसमें व्यू है और कमेंट्स तो आते ही रहते हैं उसमें कि सर मेरा ये प्रॉब्लम ठीक हो गया, थैंक्स फॉर दैट। तो बहुत खुशी मिलती है। लेकिन उसी वीडियो का एक अपडेटेड वर्जन है फ्रेंड्स। उस वीडियो में मैंने आपको दिखाया था स्पॉकेट को ओपन करके आपको जो पिनियन है वहाँ पे ग्रीजिंग करके वहाँ पे उसको लुब्रिकेट करना पड़ेगा। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको एक टाइम देना पड़ेगा मेंटेनेंस के लिए। लेकिन आज जो मैं आपको उपाय बताने वाला हूँ, इसमें आपको कोई टाइम नहीं देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि मुझे 1-2 घंटा लग जाएगा इस काम को करने में, फिर मैं जाकर राइड में जा पाऊँगा, ऐसा नहीं है। आप तुरंत इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा WD-40, जिसको कहते हैं वाटर डिस्प्लेसमेंट 40। WD-40 के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको मैं दिखा रहा हूँ कैसे फ्रंट स्पॉकेट को ओपन किया जाता है, कहाँ रस्टिंग होता है, कहाँ मेन प्रॉब्लम है और कैसे वहाँ पे लुब्रिकेट किया जाता है। अब मेन बात है वो लुब्रिकेटेड एरिया है क्यों। देखिए, फ्रंट स्पॉकेट जो रहता है उसमें एक फ्री प्ले होना बहुत ज़रूरी है। अगर फ्रंट स्पॉकेट पिनियन के ऊपर फिक्स बैठ जाता है कोई भी रीज़न से, हो सकता है वो रस्टिंग के लिए हो या ग्रीस बहुत हार्ड हो गया हो कोई भी रीज़न से, या डस्ट लॉग हो गया, उसमें मड लॉग हो गया है, उसके लिए बहुत सारे रीजंस है जिसके लिए फ्री प्ले ठीक से हो नहीं पाता। तो सामने वाला जो स्पॉकेट है उसमें एक रुकावट बनता है जब वो घूमती है ड्यू टू मूवमेंट ऑफ द रियर व्हील, और इस मिसमैच की वजह से ये किटकिट कैटकट आवाज़ आते रहता है। तो ये प्रॉब्लम तो ये सॉल्यूशन बहुत कम लोगों को पता है। तो आज जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए आपको फ्रंट स्पॉकेट को ओपन करना ज़रूरी नहीं है, बस आपको कवर को ओपन करना है और WD स्प्रे करना है। कहाँ स्प्रे करना है मैं आपको बताता हूँ। स्पॉकेट के सामने जो एक छोटा, कुछ बाइक में अभी टैकोमीटर के लिए एक स्ट्राइकर दिया जाता है। पहले तो आप स्ट्राइकर खोल भी सकते हैं, नहीं भी खोल सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि WD-40 में एक नोज़ल दिया जाता है फ्रेंड्स। तो वो नोज़ल को यूज़ करके आप जो गैप है, जो पिनियन में जो गैप, जो स्लॉट्स रहते हैं, उसमें आप नोज़ल को डाल के वहाँ पे आप स्प्रे कर दीजिए। कुछ देर छोड़ दीजिए, 5 मिनट 10 मिनट्स छोड़ दीजिए, बस आपका प्रॉब्लम सॉल्व। जैसे जैसे बाइक चलेगी वो और वहाँ से रस्ट निकलता रहेगा और आवाज़ टोटली एकदम मिनिमाइज़ हो जाएगा और आवाज़ टोटली चला जाएगा। आप ये करके देखो। जब से मुझे WD-40 का ये फ़ायदा मुझे मिला है, मैं तब से अभी भी एक बार भी चेन और स्पॉकेट में मैं ग्रीज नहीं करता। पहले मैं मोटूल का C1 C2 यूज़ करता था, लेकिन अभी बिल्कुल भी नहीं करता फ्रेंड्स। मैं WD-40 यूज़ करता हूँ। आप एक बार एटलीस्ट WD-40 को यूज़ करके देखो, बहुत फ़ायदा है, सिर्फ एक फ़ायदा नहीं है। WD-40 से आप हाउस होल्ड का भी काम कर सकते हो, बहुत जगह में यूज़ होता है। आप एप्लीकेशन और भी वीडियोस में आप देख सकते हैं कि इसका हज़ारों एप्लीकेशन एरिया है, सिर्फ एक एप्लीकेशन एरिया है नहीं। WD-40 का मतलब है वाटर डिस्प्लेसमेंट 40। तो काफ़ी ये पेडिलाइट मार्केटिंग करती है इंडिया में, बेसिकली US का कंपनी है। तो आप देख सकते हैं इसको यूज़ करके। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, अगर लगता है कि आपका भाई इस वीडियो से आपको हेल्प कर पाया है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और भी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए इतना दिन से क्या परेशानियाँ फेस कर रहे थे, कैसे आप सॉल्व कर रहे थे, आपको पता था या नहीं, इस बारे में कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और इसको अप्लाई करके भी आप मुझे बताइए आपको कितना फ़ायदा मिला। आई होप एंड आई एम श्योर आपको 100% फ़ायदा इससे आपको मिलने वाला है। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.